When we started planning process, the very first step we discussed, we have to set our objectives. Means what you want to achieve, where you want to reach. That should be clearly set up in your mind. And once that has been decided by sitting in a team, all the team members, they participate in setting up the objectives, and everybody should have a clear-cut idea what they are supposed to do, what they are supposed to achieve. Once they know what they want to achieve and then what they have to achieve, then definitely they will be taking those activities which are helpful for achieving them. ठीक है, means उनके mind में किसी भी तरह का कोई chaos नहीं रहेगा. They will not be having any vague idea about what they have to do. They have a clear-cut idea of what they are supposed to do. This is what we call setting up of objective. One example you have to write. For example, we set the objective of increase of 20% sales. ठीक है, so that is setting up of objective. In most of the cases, the objective should be in absolute terms. Means objective के बारे में किसी भी तरह की कोई vagueness ना. क्लियर होना चाहिए. 20% सेल्स तो बढ़ाना है, नीच बढ़ाना है, उसके बारे में कोई भी डबल ओपिनियन थोड़ी ना, कोई दो राय तो है नहीं, सेल बढ़ानी है, इट्स माय ऑब्जेक्टिव, दैट्स इट. हे डेवलपिंग प्लानिंग प्रीमाइसेस, यहां पर पहला शब्द प्रीमाइसेस लिखता है. यस्टरडे और डे बिफोर यस्टरडे आई डिस्कस विद यू, यू कैन प्रोनाउंस इट प्रीमाइसेस, यू कैन कॉल इट प्रीमाइसेस. तो ना प्रोनंसिएशन ठीक है. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्रीमाइसेस और प्रीमाइसेस? दैट इज डेवलपिंग अजम्पशंस व्हाट मे हैपन इन द फ्यूचर. Because planning is always being done for the future, and future is going to be uncertain. Even astrologers can't say with 100% accuracy what is going to happen in the future. Their forecasting may even prove wrong. How can we be 100% sure that what is going to happen in the future? So you just have to make the assumptions. And at the end of that paragraph, he's talking about assumptions can be made about change in demand, about change in policy, about change in prices, about change in bank interest, etc. etc. These all things are going to affect your business. So that's why you need to be sure enough. You need to make assumptions about these very factors, which we call developing planning premises or developing only premises. Then, एक काम को करने के बहुत सारे ढंग हो सकते हैं. उन सारे ढंगों की means उन सारे alternative courses of action की आपने list बनाओ. Like मैंने 5 करोड़ की machine खरीदनी है, मैं India से भी खरीद सकती हूँ, मैं US से भी खरीद सकती हूँ, मैं Germany से भी खरीद सकती हूँ. So I have the different courses of action. I will be calling each of the supplier of different nation to my own nation also. I will be asking them to send me the quotation. I will be asking them to send me the discount percentage. Then ultimately I will be deciding which course of action I have to go with. And when I am deciding, it means I am evaluating. मैं उन तीनों different courses of action को evaluate करूंगी. और evaluation के बारे में मैंने बोला था कि positive और negative. At this point, we have to discuss. मेरे को लगता है तीन मैंने revert to word read करवा दी. So we are going to read it now. Evaluating different courses of action. What is the meaning? Basically, evaluation. Just try to be sure about their positive as well as negative points. Right? So हर alternative courses के positive भी होंगे, negative भी होंगे. जिसके positive ज़्यादा होंगे, negative कम होंगे. Definitely, as a rational decision maker, you will be going with that. So it's on page number 104. Evaluating alternative courses of action साथ में लिखेंगे तो गलत नहीं होगा. The next step is to weigh. What is the मतलब? What is the meaning of weigh? Weigh means you have to give the ranking. आपने हर एक को weightage देनी है. तो weightage जिसकी ज्यादा होगी, जिसका rank ज्यादा होगा, higher rank होगा, आप उसे ही क्या करोगे? Select करोगे. The next, this line we can pick. It is a step to weigh the courses of action. Name this. Step of planning process, you will be calling it evaluating courses of action. This is evaluating. जब आप different courses of action को rank देते हो, आप उनको numbering देते हो, तो उसे हम evaluating कहते हैं. Each course of action will have many variables which have to be weighed against each other. Like कौन-कौन से factors हो सकते हैं जिनको आपने ranking देनी है? That can be the cost of the project. That can be the life of the machinery. That can be the discount percentage. That can be the maintenance and service charges. क्योंकि once you are buying the machine, उसके बाद हर साल सर्विस की भी तो जरूरत है, हो सकता है साल में दो बार हो, छह महीने के बाद. So this all you need to analyze. This is what we call that factors you will be keeping into your mind. ये मैंने वैसे करवा लिया होगा. अब financial plan में आपने risk और return trade off देखना है. Risk जिसमें क्या होगा, कम होगा, return जिसमें ज्यादा होगा, आप उसी project के साथ जाओगे. You can even quote the example given by me. Like you want to buy a machinery costing
अगर तुमसे 5 करोड़ वाले की 9 साल है तो इसकी 8 साल है, सर्विस भी मेरे को 2 फ्री दे रहा है, 5 करोड़ वाला सर्विस भी 1 फ्री दे रहा है, तो डेफिनेटली आई हैव टू गो विद द सेकंड वन व्हिच इज कॉस्टिंग रुपीस 4 करोड़ 50 लाख, एम आई राइट? सो लाइक दैट वे यू विल बी गिविंग द रेंटिंग टू ईच ऑफ द प्रोजेक्ट्स इन प्रोजेक्ट्स ऑन इनसे प्रपोजल्स इन फ्रंट ऑफ यू राइट। कभी भी जब करोड़ों का बात होती है ना तो हम रैशली डिसीजन नहीं ले पाते, हम ब्लाइंडली डिसीजन नहीं ले पाते, ठीक है? 10-20 रुपए की चीज हो चलो कोई बात नहीं, खराब भी निकली है कोई बात नहीं, और ले ले, बट वंस इट इज इन लैक्स एंड इट्स इन करोड़, इट इज गोइंग टू गिव अ बिग इंपैक्ट और शॉक टू द बिजनेस वंस इट गेट्स फ्लॉप, ठीक है? बिजनेस को बहुत बड़ा धक्का लगेगा अगर वो फ्लॉप हो जाए, ठीक है? और हमारा डिसीजन गलत क्यों हो, यू आर गेटिंग मी? और एक एग्जांपल मैं हमेशा देती हूं, फॉर एग्जांपल आपके रूम में विंडो एसी का ही प्रोविजन था और आपने इंस्टॉल करवा लिया सुप्लिट, एक दो दिन आपने चला के देखा आपको लगा एयर की सर्कुलेशन ठीक नहीं है, 35,000 का लिया था, आप उसी सेलर को बोलते हो कि 2 दिन में तो मैंने चलाया, जस्ट टेक इट बैक और मेरे को विंडो चाहिए, वो कहता है आपने 35 का लिया ना मैंने 30 में वापस लिया, चाहे आपने 2 दिन चलाया, बैठे बैठाए मेरे को 5,000 का घाटा। तो सेम इज गोइंग टू हैपन इफ आई एम बाइंग अ मशीन ऑफ 4 करोड़ 50 लाख एंड दैट इज नॉट वर्किंग प्रॉपरली, वो बोलेगा मैं 3 करोड़ में वापस लूंगा, बैठे बैठाए आपको 1.5 करोड़ का घाटा है, तो बेटर है ना सोच समझ के डिसीजन लो, ठीक है? ये वो डिसीजन है बच्चा इरिवर्सिबल, अगर रिवर्सिबल होते भी हैं तो हमें घाटा खाना पड़ता है। दैट्स व्हाई प्लानिंग में जो कुछ भी आपने करना है ना, यू हैव टू थिंक ट्वाइस थ्राइस एंड इवन 4 times, देन यू विल बी अराइविंग एट द फाइनल डिसीजन। दिस इज व्हाट वी कॉल इवैल्यूएटिंग डिफरेंट फोर्सेस ऑफ एक्शन। एनी डाउट? आई एलैबोरेटेड इट टू द मैक्सिमम एक्सटेंट। लास्ट लाइन देखो, अपॉर्चुनिटीज आर इवैल्यूएटेड इन द लाइट ऑफ देयर फिजिबिलिटी एंड कॉन्सिक्वेंसेस। इस लाइन पे उसने मैंने खत्म किया, कहता जो भी आपने ऑल्टरनेटिव फोर्सेस ऑफ एक्शन इवैल्यूएट करने हैं, फिजिबिलिटी मींस उसकी पॉसिबिलिटी टू इंप्लीमेंट, क्या वो आप जो यूएसए में मशीन बनी है क्या वो इंडियन कंडीशंस में यूज होकर वो कर सकते हैं हम लोग, ठीक है? वो जनरेट अगर लाइट चली जाएगी तो इन्वर्टर भी नहीं चलनी, उसकी पावर बहुत ज्यादा है, आपको जनरेटर का ही खर्चा करना पड़ेगा एटसेट्रा एटसेट्रा, जो उस कंडीशन में मशीन बनी है क्या वो हमारे प्रेजेंट सिचुएशन हमारी कंट्री में चल पाएगी, दिस इज व्हाट वी कॉल फिजिबिलिटी। Then, उसके consequences means उसके afterwards result क्या होंगे? That all are the factors you are keeping into your mind. Evaluation हो गई, हर course of action के positive और negative देख लिए, now you will be selecting which alternative course which is best as per your thinking. ठीक है, आप किसको best मानते हो? Definitely best के लिए क्या देखना है? जिसके positive ज्यादा हैं और negative कम है। चलिए जी, ये पढ़ते हैं। This first line की template. This is the real point of decision making in the planning process. Name it. This is the real point of decision making. यही अंतिम फैसले की घड़ी है, ठीक है? क्या है ये? कौन सा स्टेप है? Selecting best alternate, ठीक है? और selecting an alternate. Best तो मैं आपको बताने के लिए ताकि आपको याद रहे, ultimately explanation में इसके best word use करना। तो this is a real, ये line उठाई हुई आगे भी उसने, it is a real point of decision making. Under which process? Under planning process. Name this function. Sorry, name this step. It's not function, it is step. So it is for selecting and alternative. Again, the second line means that the best plan is to be implemented. Underline karo, the best plan is to be adopted and implemented. Aap usse hi adopt karoge, usse implement bhi karoge. Means usse operation mein leke aaoge. The ideal. What is the meaning of ideal? Ye ek ideal ye hota hai. And then ek ye hota. Dono mein kya difference hai? ये बेकार है जो वेला बैठा रहता है, ये खट्टू टाइप आइडल, और ये आइडियल इज बेस्ट, ही और शी इज माय बेस्ट आइडियल, ही और शी इज माय बेस्ट आइडियल पॉलिटिशियन, ठीक है? आदर्शवादी जिसे बोलते हैं। तो आदर्श प्लान कौन सा होगा, आइडियल प्लान कौन सा होगा, जिसके पॉजिटिव ज्यादा होंगे और नेगेटिव कम होंगे। उसने बड़ी अच्छे वर्ड्स लिखे हैं, व्हिच इज फिजिबल, जिसे आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं, इंप्लीमेंट करना जिसे पॉसिबल है, व्हिच इज प्रॉफिटेबल, जो आपको बहुत ज्यादा प्रॉफिट देगा, एंड विद लीस्ट नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस, उसके नेगेटिव पॉइंट सबसे कम। सो दैट प्लान यू विल बी सेलेक्टिंग एज अ बेस्ट, दैट प्लान विल बी योर आइडियल प्लान, यू डोंट अफोर्ड टू कॉम्प्रोमाइज विद एनी अदर प्लान। इफ द मोस्ट आइडियल प्लान इज अ प्लान इज इन फ्रंट ऑफ यू, व्हाई यू विल बी कॉम्प्रोमाइजिंग विद द सेकंड नंबर? यू विल डेफिनेटली बी गोइंग विद द नंबर वन, राइट? जो नंबर वन पे है आप उसी प्लान को अडॉप्ट करोगे और इंप्लीमेंट करोगे।
most plants may not always be subjected to a mathematical analysis. बड़ी अच्छी लाइन लिखी है, कहता है अगर हम प्रैक्टिकली देखें ना तो हर प्लांट की मैथमेटिकल कैलकुलेशन करना मेरे लिए पॉसिबल नहीं, तो फिर कैसे आपको पता चलेगा कि किसके पॉजिटिव ज्यादा है किसके नेगेटिव ज्यादा है? कुछ फैक्टर्स माइंड में रखने हैं, वो जो मैं बार बार बोलती हूँ, कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट, रिटर्न ऑफ द प्रोजेक्ट, लाइफ ऑफ द प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट में तो प्रपोजल या मशीनरी की लाइफ कितनी होगी, मेंटेनेंस कॉस्ट कितनी होगी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. सो इट मे वेरी फ्रॉम प्रपोजल टू प्रपोजल, इट मे वेरी फ्रॉम डिसीजन टू डिसीजन. ठीक है, देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल कि ये पैरामीटर्स है, इन पैरामीटर्स को हर डिसीजन के ऊपर अप्लाई करना तो आपको बेस्ट मिल जाएगा. लो एवरी टाइम दीज पैरामीटर्स मे गेट चेंज, इट डिपेंड्स अपॉन योर पर्सनल जजमेंट. हमारे मैनेजर की अपनी जजमेंट पे डिपेंड करता है कि उसने कौन से फैक्टर्स को वेटेज दे हो. इन सच केसेस सब्जेक्टिविटी मींस हमारी अपनी मर्जी चलती है, हमारी अपनी डिस्क्रिप्शन चलती है, विच मे वेरी फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, विच मे वेरी फ्रॉम मैनेजर टू मैनेजर, विच मे वेरी फ्रॉम कंपनी टू कंपनी. एंड द मैनेजर्स एक्सपीरियंस, उसका पुराना एक्सपीरियंस उसकी हेल्प करेगा कि उसको कौन से प्लान को इम्प्लीमेंट करना है, उसकी जजमेंट एंड एट टाइम्स इंट्यूशन. इंट्यूशन होता है ना, कई बार मेरी सिक्स सेंस कहती है ये बढ़िया, मेरे को लग रहा है कि इससे बढ़िया हो ही नहीं सकता. So this is what we call your own imagination or your own intuition play an important part in selecting the most viable means again feasible, which is possible to implement. Viable or genuine? Sometimes yes. कई बार क्या होता है, आपको एक अकेला best नहीं मिलता, तो आप combination of plans adopt करो. ठीक है, like plan A में कुछ points positive है और प्लान बी में कुछ और पॉइंट पॉजिटिव थे, तो दोनों का कॉम्बिनेशन है इससे. ठीक है, समटाइम्स आई कैन सेलेक्ट इवन मोर देन वन पॉजिटिव, तो इट मे हैपन कि जरूरी नहीं है कि सारे पॉजिटिव आपको एक ही प्लान में मिले, तो आप कॉम्बिनेशन ऑफ पॉजिटिव भी सेलेक्ट कर सकते हो. लिखा है ना उसमें, समटाइम्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ प्लान्स मे बी सेलेक्टेड इनस्टेड ऑफ वन बेस्ट कोर्स. द मैनेजर विल हैव टू अप्लाई परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस. मैथ्स का चैप्टर रहता है परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशंस का. ठीक है, तो कुछ ऐसी मैथमेटिकल टेक्निक्स लगा के हम लोग उसे बेस्ट सेलेक्ट करेंगे. ठीक है, तो दीज आर टू टेक्निकल वर्ड्स, मैथमेटिकल टॉपिक्स है, दीज आर द मैथमेटिकल टेक्निक्स व्हिच वी विल बी अप्लाइंग सो दैट वी कैन सेलेक्ट द बेस्ट वन. राइट, जिसका नंबर ऑफ फेलियर क्या होगा कम होगा, जिसका रेट ऑफ सक्सेस क्या होगा ज्यादा होगा, डेफिनेटली मैं उसी के साथ जाऊंगी, दैट विल बी द बेस्ट अपॉर्चुनिटी कोर्स ऑफ एक्शन फॉर मी. दिस इज व्हाट ही वांटेड टू कंक्लूड. Done? Any doubt to anyone? I elaborated to the maximum extent and whatever I wrote, I just explained it thoroughly. Now come to the next. Follow up. 9th, 10th May. Ek bhi phir aage. Implementing the plan. Select ho gaya. Ab usse implement karna. Adopt kar liya. Now implementing that plan. The selected plan is to be implemented. It means ki 5 number tak pratham and vaidham you have to listen to me. 5 points tak what we did only the paper work. Sab kuch paper pe kiya ya hamari mental activity hui, soch vichar kiya, aapas mein discuss kiya aur final aur best alternative select kar. Now the time has come to apply. Now the time has come to bring it into operation. Ab aap use really use karo. Ab aap final decision loge, usko payment karoge, machinery 4.5 crore wali kar le aaoge, apne plant house mein use install karwaoge. So this is what we call implementing the plan. Whatever plan you selected, whatever plan you found best, that is the time now to install it, to bring it into operation. Dekho ji kya likha. This is the step where other managerial functions also come into picture. Which managerial functions? Planning ke baad organizing, staff management. The step is concerned with putting the plan into action. This line we can make and we can articulate. This is the time to put the plan into action. ठीक है, name the step that is implementing the plan. अब वो time है action लेने का. अभी तक सारा काम theoretical हुआ था. Now it is a practical job. You will be putting that plan into action. For example, if there is a plan to increase production, plan क्या था? जैसे sale को बढ़ाना. So definitely sale को बढ़ाने के लिए production भी बढ़ानी पड़ेगी. अब production को बढ़ाने के लिए क्या-क्या plan होगा आपका? Labor बढ़ा दो, ज़्यादा machinery लगा दो. So this step
would also involve organizing for labor. Organizing for labor means labor ने duty बांटो कि आपने ये वाला काम करना है and purchase of machinery. Other function क्या हो गया? आपको नई machine भी खरीदनी पड़ेगी. क्यों? क्योंकि अगर आपने sale बढ़ानी है तो definitely पहले production बढ़ाओगे. Production बढ़ाने के लिए नए बंदे appoint करने पड़ेंगे. उनमें duties allocate करनी पड़ेगी. नई मशीन खरीदनी पड़ेगी. और मैंने तो example ही नई मशीन खरीदने की. मैंने increase in sale को तो continue किया ही नहीं. मैंने बोला ही क्या है? We have a plan to buy a new machine. So now the time has come. You make the payment and bring that machine at your place. This is what you call implementing the plan. Putting the plan into cash. Putting the plan into cash. Putting the plan into yes action. Good. Yes. That time I was going to explain follow up. 9th, 10th, 7th, 8th में जब notebooks check होती थी और टीचर ने अगर लिखा होता था इनकम्प्लीट वर्क, जब उसके बाद दोबारा कॉपी चेक करने को देते थे तो टीचर फिर से देखती थी कि इनकम्प्लीट है वो कंप्लीट हुआ कि नहीं. दैट इज व्हाट वी कॉल फॉलो. यू जस्ट हैव टू चेक व्हाट यू एडवाइस अदर्स टू डू वेदर दे वर्क लाइक दैट वे और नॉट. जैसा हम लोगों ने उन्हें करने को बोला था उन्होंने वैसा किया है कि तो फॉलो अप में आपने क्या चेक करना है? जो मेरा क्राइटेरिया था क्या वो फुलफिल हो रहा है इम्प्लीमेंटेशन के बाद के नहीं. Like, मेरा ऑब्जेक्टिव क्या था? सेल को बढ़ाना. मेरा ऑब्जेक्टिव क्या था? प्रॉफिट को बढ़ाना. क्या वो फुलफिल हो रहा है कि नहीं? दिस इज व्हाट वी कॉल फॉलो. टू हैव अ चेक व्हेदर द इंप्लीमेंटेड प्लान इज गोइंग टू गिव मी द सेम रिजल्ट और नॉट. व्हाट आई एक्सपेक्टेड, जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी उस प्लान से क्या वैसे रिजल्ट मेरे को मिल रहे हैं कि नहीं? दिस इज व्हाट वी कॉल फॉलो अप. यू नीड टू चेक. अगर आपको बीच में कोई कमी लगती है तो यू हैव टू आस्क योर वर्कर्स, यू हैव टू आस्क योर एम्प्लॉइज. Yes, your work is lagging behind here. Here you need an improvement. So, आपने उनको improvement की भी suggestion देनी है. This is what we call follow. आपको लगता है कि implementing के बाद process खत्म हो जाना चाहिए? मैंने chapter पढ़ा दिया, मैं test ना लूँ. मैं test ना लूँ और उसके बाद PT बार आपके लिए exam ना लूँ. तो follow up कहाँ हुआ? हमें कहाँ से पता चला आप कहाँ stand कर? This is what we call follow. We taught you, we covered the syllabus, but we didn't conduct any test. We are not taking any type of examination. तो सीधा आपको बोले कि बोर्ड के पेपर ही देने जाना. उस बोले बच्चे बोलेंगे ठीक है ऐसे. Exceptional cases I am keeping aside. Otherwise we need to take follow. Means conducting of exams or conducting of tests will always tell us your performance. और आपको खुद में खुद पता चलता है आपके stand. आप कहाँ पे stand करते हो? Where you are lagging behind? कौन सा chapter आपका weak है? क्या presentation में कमी रह गई? ताकि वो गलतियाँ आप दोबारा दोहराओगे. So that's why follow-up is essential and that should only be the last. Sometimes we ask, after implementing the plan, what is the next step of plan? Sometimes we ask, follow-up is the last function of planning. What is the function before that? Name the step before that. Ya isse pehle wale do step bolo. Let me push that. Ye nahi ki hamesha seedhe seedhe question puchti. Follow-up is the last step in the planning process. Isse pehle wale bolo. Aapko it means ki ye 6 to 50 bhi batao honge. Sequence. Getting me? In any way, he can mold the question, he can ask the question, he can frame the question. Padho ji, kya likha? To see ki jagah, I can change the word to check whether the plans are being implemented. Humne apne employees ko bol diya, this is our best plan, we want to implement it. Means, maine apne purchase manager ko bol diya, maine 4.5 crore wali machine kharid li. Top management thoda kharidne jayegi, purchase manager kharidega na. We will inquire from him, have you placed the order? कब तक मशीन आ जाएगी हमारे प्लांट हाउस में? दिस इज व्हाट वी कॉल फॉलो. मतलब उससे पूछते हैं कि कहां तक पहुंचा हमारा प्रपोजल, सप्लायर ने ऑर्डर एक्सेप्ट कर लिया कि नहीं, कितने दिनों में वो इंस्टॉल करवा देगा मशीन को, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. दिस इज व्हाट वी कॉल, दिस इज व्हाट वी कॉल फॉलो. टू चेक वेदर द प्लान्स आर बीइंग इंप्लीमेंटेड एंड एक्टिविटीज आर परफॉर्म अकॉर्डिंग टू शेड्यूल. जो आपने शेड्यूल बनाया, जो आपने प्लानिंग बनाई, क्या उसके अकॉर्डिंग सब कुछ चल रहा था कि नहीं, चलना शुरू हो गया कि नहीं? दिस इज व्हाट यू नीड टू चेक. आपको ये सारा कुछ क्या करना है? चेक करना है. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मॉनिटरिंग द प्लांट्स? मॉनिटर करना किसी चीज को. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मॉनिटरिंग? वो भी चेक ही है. मॉनिटरिंग का मतलब ये चेक ही है. और एनी अदर मीनिंग ऑफ मॉनिटरिंग? ओके, एनालाइज करना, चेकिंग करना. ठीक है, मॉनिटरिंग ऑफ प्लान इज इक्वली इंपॉर्टेंट टू इंश्योर दैट ऑब्जेक्टिव्स आर अचीव्ड.
और एंड में जितना हम लोगों ने उन्हें टाइम फ्रेम दिया है उस टाइम फ्रेम के बाद चेकिंग करनी क्या हमारे वो प्लान्स इंप्लीमेंट हो गए हैं कि नहीं। मतलब इंप्लीमेंटेशन अकेला मैं एम्प्लॉइज पे नहीं छोड़ सकती, वी कांट बिलीव ऑन देम, अल्टीमेटली वी हैव टू चेक द परफॉर्मेंस ऑफ द वर्कर्स ऑफ द एम्प्लॉइज और प्रोग्रेस कितनी हुई है मेरे प्लान्स को इम्प्लीमेंट करने में, दिस आई नीड टू चेक विच वी कॉल फॉलो अप। एनी डाउट अबाउट एनी ऑफ द स्टेप ऑफ प्लानिंग प्रोसेस यू मे आस्क। हाउ मेनी स्टेप्स आर देयर, हाउ मेनी स्टेप्स आर देयर, 7। रिपीट करो जरा, पहला डेवलपिंग प्लानिंग प्रीमाइसेस, देन डिसाइडिंग की जगह से कुछ और लिखा है, सेलेक्टिंग होगा, नहीं सेलेक्टिंग नहीं होगा, आइडेंटिफाइंग, तो डिसाइडिंग की जगह यू कैन चेंज द वर्ड आइडेंटिफाइंग ऑल्टरनेटिव कोर्सेज ऑफ एक्शन, फिर उनके प्रोस एंड कॉन्स चेक करो, दैट इज इवैल्यूएटिंग डिफरेंट कोर्सेज ऑफ एक्शन, फिर इनमें से बेस्ट वाला सेलेक्ट करो, दैट इज सेलेक्टिंग बेस्ट ऑल्टरनेटिव, फिर जिस प्लान को बेस्ट आपने डिक्लेयर किया है उसे इंप्लीमेंट करो, और उसके बाद फॉलो अप एक्शन। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फॉलो अप एक्शन लक्षिता, बोलो। टू सी वेदर द प्लान्स आर बीइंग इंप्लीमेंटेड एज शेड्यूल्ड, एज पर आर शेड्यूल वेदर द प्लान्स आर बीइंग इंप्लीमेंटेड और नॉट। ठीक है, जैसा हम लोगों ने करने को बोला था क्या वैसे प्लान्स इंप्लीमेंट हुए हैं कि नहीं, दिस वी नीड टू चेक, दिस इज व्हाट वी कॉल फॉलो अप एक्शन। नाउ कम टू नेक्स्ट लिमिटेशंस वी वर, यस स्टूडेंट्स, एज एवरी कॉइन हैज टू साइड्स हेड एंड टेल, सेम इज विद व्हाट प्लानिंग, अगर प्लानिंग की एडवांटेजेस और इंपॉर्टेंस है तो उसके लिमिटेशंस भी है। डू यू थिंक एनी लिमिटेशन विद व्हिच द प्लानिंग विल सफर, एनी लिमिटेशन फ्रॉम योर साइड? ओके, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिजिडिटी? ठीक है, बिल्कुल ठीक है ये लिमिटेशन, हाउ इट इज रिजिड, बिल्कुल ठीक है, देयर इज नो स्कोप ऑफ योर ओन डिस्क्रिप्शन। टीम ने जो डिसाइड कर लिया कि 20% से सेल बढ़ानी है तो 20 से ही बढ़ानी है, आप 18-15 या उसे 22% नहीं कर सकते, यू कांट मेक द चेंजेस ऑन योर ओन, यू हैव टू बी स्ट्रिक्ट एनफ। और आप वैसे देखो हर आए दिन सिचुएशन चेंज हो रही है, तो वी हैव टू चेंज द प्लान्स आल्सो, अगर सिचुएशन चेंज हो रही है तो प्लानिंग भी चेंज करनी चाहिए, लेकिन प्लान जो एक बार बन जाते हैं वो पत्थर पे लकीर की तरह होते हैं, इसलिए हम बोलते हैं रिजिडिटी से इट ऑलवेज सफर्स, प्लानिंग ऑलवेज सफर्स विद रिजिडिटी, मींस देयर इज नो फ्लेक्सिबिलिटी एट ऑल, प्लान्स एज इट इज यू नीड टू अचीव, जो एक बार प्लानिंग हो गई वो आपको अचीव करनी ही करनी है, पहला पॉइंट यही है। चलिए इसमें से टैगलाइन ढूंढते हैं जिसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है, लेट्स सी। In an organization, a well-defined, because when you set the plan, na, you just consumed a lot of time. Ye nahi hai ki within fraction of seconds, you sat together and you just decided. You analyze so many pros and cons, you discuss so many things, and then you finalize the plan. Jis plan ki setting ke upar itna time, itna paisa, aur itni energy lagi, usi achieve karna to banta hai na. To kehta hamare paas well-defined plans the, which are to be achieved. इन अ स्पेसिफाइड टाइम पीरियड, हमें टाइम भी बता दिया गया था इतने टाइम में हमने अचीव करने हैं, दीज प्लान्स देन डिसाइड द फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन, उन प्लान्स ने हमें बता दिया कि हमें क्या क्या करना है, सो मैनेजर्स मे नॉट बी इन अ पोजिशन टू चेंज इट। इतना ज्यादा मैंने टाइम लगाया, एनर्जी यूज करी, पैसा मेरा लगा, तो हम उसे किसी भी हालात में चेंज नहीं कर सकते। दिस काइंड ऑफ रिजिडिटी इन प्लान्स मे क्रिएट डिफिकल्टी, कई बार सिचुएशन ऐसा डिमांड करती है, लाइक कोविड में 20% से सेल बढ़ना 2019 के लास्ट वाले क्वार्टर में पॉसिबल था, जब नवंबर दिसंबर में कोविड ही पूरी तरह से स्प्रेड हो गया इंडिया में, तो उस क्वार्टर में अगर आपने 20% इंक्रीज इन सेल का क्राइटेरिया रखा होता तो वो कभी भी अचीव ना होता। इट मीन्स कि रिजिड इतने ज्यादा नहीं होने चाहिए, व्हेनेवर द सिचुएशन डिमांड्स वी शुड हैव दिस मच पावर टू चेंज इट, टू ब्रिंग द मॉडिफिकेशन इन इट, बट वी कांट चेंज इट, दैट्स व्हाई इट बिकम्स अ लिमिटेशन ऑफ प्लानिंग। मैनेजर नीड टू बी, उसने बोला है लास्ट में, इस खामी को कैसे दूर किया जा सकता है, हाउ दिस लिमिटेशन कैन बी रिमूव, यू जस्ट प्रोवाइड सर्टेन फ्लेक्सिबिलिटी टू योर मैनेजर, मैनेजर को थोड़ी सी आजादी जरूर दो, थोड़ा सा फ्रीडम जरूर दो कि वो इनमें चेंजेस कर सके व्हेनेवर सर्कमस्टेंसेस डिमांड सो, फॉलोइंग अ प्री डिसाइडेड प्लान व्हेन सर्कमस्टेंसेस हैव चेंज्ड मे नॉट टर्न आउट टू बी इन द ऑर्गेनाइजेशंस इंटरेस्ट, पोस्ट ऑफ यस डाल के लिखना चाहिए था। कहता अगर प्लान को एज इट इज रखा और सर्कमस्टेंस चेंज हो गई तो कभी भी वो प्लान आपको आपका मन चाहा रिजल्ट नहीं देगा, वो आपके फेवर में नहीं होगा, बेटर है आप उसे चेंज कर लो, देन इट कैन प्रूव फेवरेबल टू यू, सो दिस इज द फर्स्ट लिमिटेशन ऑफ प्लानिंग। व्हाट आई एक्सप्लेन, हु विल टेल, हु विल रिपीट,
planning leads to rigidity. Who will explain? What is the meaning of rigidity? No flexibility, no change you can make in it. Anybody who will explain? Cover kar liya karo face ko. Yes, who will explain?